हेलो फ्रेंड, आज हम आप लोगों को बताएं कि रियलमी फ़ोन में रिंगटोन कैसे लगाएं। तो फ्रेंड, आपको सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। आपको इस पर टच करना है। इस पर टच करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल कर आएगा। देन नीचे चले आना है। आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा रिंगटोन का। इस पर आपको टच करना है। फिर आपको इनमें से कोई भी रिंगटोन लगा सकते हैं। अगर फ्रेंड आपको कोई इंटरनल रिंगटोन लगाना है तो फ्रेंड आपको पहले सेलेक्ट फ्रॉम फाइल्स पर जाना है। इस पर जाने के बाद आपने जो पहले से सॉन्ग डाउनलोड करके रखा है उसमें से कोई भी रिंगटोन लगा सकते हैं। थैंक फॉर वॉचिंग फ्रेंड।